अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरे पास बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। हम ना एक मोबाइल के लिए डाटा केबल ख़ुद तैयार करेंगे और देखेंगे कि उसके एम्पेयर कितने हैं। लेट्स सी। ये केबल है मेरे पास, इसको वो कर लेते हैं शील्ड, इसको स्ट्रिप कर लेते हैं। ये आपको मैंने लास्ट जो यूएसबी वाला लेक्चर था उसमें बताया था कि ये राइट साइड पे पॉजिटिव होता है और लेफ़्ट साइड पे नेगेटिव होता है। तो ये हमारा पॉजिटिव होगा। ये दोस्तों एक मैंने चेक करने के लिए वैसे ही रखा था। इस पर हम इस चीज़ का पॉजिटिव नेगेटिव चेक कर लेंगे। वो कैसे चेक करेंगे, ये देखो, इसको इसके अंदर प्लग करेंगे और ये देखें, ये इसको देखेंगे कि इसका पॉजिटिव और नेगेटिव देखें। ये देखें इधर, ये देखें इस पर पॉजिटिव नेगेटिव लिखा हुआ है। ये देखें, ये ग्राउंड है और ये डाटे की दो है और ये वाला जो है ना, ये इसका पॉजिटिव एंड है, ये वाला। ये हम यहाँ से चेक कर लेंगे। ये देखें इधर से, ये इस तरफ नहीं है, इसका इस तरफ चेक करते हैं। ये देखें, और ये यहाँ पे इसकी बीप आ रही है। तो ये इधर है इसका नेगेटिव, ये ग्राउंड है और ये पॉजिटिव है। तो इधर आप देख लेते हैं कि हमारा ये राइट साइड वाला जो था, इधर ये पॉजिटिव है, ये राइट वाला है। ये राइट हमारा इधर कहाँ आ रहा है, ये नेगेटिव है। तो हमारा और फिर दूसरी जो है वो है पॉजिटिव। ये हमारे टांके इधर मुकम्मल हो गए हैं। तो अभी हम इसको चेक कर लेंगे। दोस्तों ये हमने टांके लगा लिए हैं। अब हम इसको ना इसमें पैक करते हैं इनके कवर्स में। तो ये ऐसे लगेगा यहाँ पे और ये इधर आ जाएगा और इसके ऊपर ये कवर लगेगा ऐसे। ये इसकी यूएसबी केबल बन गई। ये दोस्तों हमारी केबल तैयार हो गई है।
आप इस तरह जितनी भी पावर की चाहें आप यहाँ पर केबल जो भी लगाना चाहें, मैंने तो ये कंप्यूटर से एक छोटी सी केबल उतारी थी वही लगा दी चेक करने के लिए। आप जितनी भी पावर की यहाँ पे जितनी मर्ज़ी एम्पेयर आप बढ़ाना चाहें आप उतनी अच्छी यहाँ पर केबल लगाएंगे, आपकी उतनी एम्पेयर की फास्ट चार्जिंग वाली केबल बन जाएगी। तो अभी हम इसको लगा के चेक करते हैं। अभी मोबाइल तो मेरा रिकॉर्डिंग पे लगा हुआ है, तो हम क्या करते हैं कि इधर ये पावर बैंक लगा के चेक कर लेते हैं। ये देखें, और ये देखें ये हमारा चार्ज होना शुरू हो गया है। ये देखें यहाँ 2.1 एम्पेयर इनपुट दे रहा है 5 वोल्ट की। तो अभी हम मेरे पास एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये इसका एक मीटर है चेक करने के लिए कि कितने एम्पेयर हमारे इधर से इधर पास हो रहे हैं। तो हम ये भी चेक कर लेते हैं। ओ वाह, ये तो 2 एम्पेयर की, ये देखें 1.98 2.0, ये तो बहुत ही अच्छी केबल हमारी बन गई है। वाह क्या बात है। अभी मैं इधर एक और चार्जर लगा के चेक करता हूँ कि उसमें कितने आते हैं। बल्कि अभी ये एक मेरे पास बहुत ही अच्छी ना मोबाइल की, आपने शायद मेगा नेट या इस तरह का कोई नाम सुना होगा, ये भी बड़ी हाई पावर है। इस पे लिखा हुआ है मीडिया नेट, ये आप गूगल से सर्च भी कर सकते हो मीडिया नेट। ये भी अच्छी केबल है, लेकिन जितनी अच्छी ये मैंने बनाई है ना शायद इतनी अच्छी नहीं है। अभी ये आपको इसके भी एम्पेयर चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये इधर लगाते हैं, ये इधर लगाते हैं और ये इधर लगाते हैं। ये अभी यहाँ पे चेक करते हैं कितने एम्पेयर आते हैं। ये देखें ये 1.37 1.7 1.37 ये इतने आ रहे हैं, यानी कि ये 1.5 एम्पेयर भी नहीं है। हालांकि ये बहुत ही अच्छी फास्ट चार्जिंग वाली केबल है, लेकिन जो मैंने बनाई है वो 2 एम्पेयर पूरे दे रही है। ये वाली केबल ये बहुत ही अच्छी बनी है। अब इससे ज़ाहिर होता है कि हम ये वाली केबल जितनी अच्छी लगाएंगे ना उतने ज़्यादा एम्पेयर आएंगे और हमारी अच्छी कारकर्दगी जल्दी चार्ज करेगी हमारी बैटरी को। तो दोस्तों उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा सीखने के लिए बेल के आइकन पर क्लिक करें। थैंक्स।